नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेदिक मंत्र चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी कोरोना के समय में एक वीडियो बहुत ही वायरल हो रहा है। इसमें दावा किया जा रहा है कि आपका यदि आप ऑक्सीजन लेवल कम है तो आप एक पुतली या बना के उसको सूंघेंगे तो उससे आपका ऑक्सीजन लेवल हाई होगा। सोशल मीडिया पर ये वीडियो अभी बहुत ही वायरल हो रहा है, जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि अजवाइन, कपूर और लौंग और उसमें थोड़ी मात्रा में नीलगिरी का तेल मिलाकर अगर उसकी पुतलियाँ बनाकर आप उसका ये कीजिएगा, नाक में इसे सटाकर एक सांस में जितना जोर हो सके आप जितने उसका सेवन कीजिएगा तो आपका ऑक्सीजन लेवल ठीक होगा। बट इसमें और सारे कारण है काहे इसमें ऐसा हो रहा है कि आप तो जानते हैं कपूर एक ज्वलनशील पदार्थ है और उसमें सुगंध जो होता है बहुत ही तीव्र होता है दोस्तों, इसीलिए ये बहुत ही कारगर सिद्ध है। डॉक्टर ने भी इसका माना है कि हाँ, इससे रिलीफ होता है, बेनिफिट होता है। जैसे पेट के बल सोने से भी ऑक्सीजन लेवल ठीक होता है, डॉक्टर ने कहा। तो ये भी एक उसी तरह का ही ये प्रोसेस है जिसका आप यदि पुतलियाँ बनाकर यदि घर में ऑक्सीजन नहीं या किसी को सांस लेने में दिक्कत हो रहा तो ये वाला उपाय करने से भी आपको इसका प्रमाण आपको हम क्या बताएं। हमारे स्वास्थ्य जो हेल्थ मिनिस्टर है हमारे सेंट्रल के, उन्होंने भी अपने फेसबुक में ट्वीट किया है, ट्वीट भी किया, फेसबुक में भी अपलोड किया है कि हाँ, ये कारगर सिद्ध है। और उन्होंने कहा है कि लद्दाख जहाँ टूरिस्ट प्लेस है, वहाँ जब टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं तो पहाड़ के ऊंचाई में जाने से ऑक्सीजन लेवल गिरते जाता है। तो उस समय वहाँ के पर्यटकों को वैसे पुड़िया अजवाइन लौंग और नीलगिरी का तेल और कपूर को मिक्स करके पुतली उसका पाउडर बना के उसका पुतली में बांध के उसको टूरिस्ट लोगों को दिया जाता है। ये दावा सच है। और हिल स्टेशन जो पहाड़ी क्षेत्र है लद्दाख में तो ये दिया जाता है, तो इससे बेनिफिट हो रहा है। तो दोस्तों, ये जो मैसेज है अभी सोशल मीडिया पर पूरी तरह वायरल हो गया है, ऐसे आदमी को बेनिफिट भी हो रहा है। बहुत सारे ऐसे केस आए हैं जिसमें रिकवरी नहीं हो रहा है, ऑक्सीजन लगा हुआ हॉस्पिटल में, बहुत सारे लोगों ने ऐसी पुतलिया का प्रयोग करके ऑक्सीजन लेवल को हाई किया है। हॉस्पिटल से कुछ लोग रिलीज भी हो गए और उनका इम्प्रूवमेंट भी हो गया, अभी लोग घर में आराम से है। और अपने दोस्तों को भी ये चीज़ तो शेयर किए हैं कि हाँ, ये दवा बहुत ही कारगर है और इसमें बहुत सारे बेनिफिट भी हो रहा है। तो दोस्तों, मेरा आपसे आग्रह है कि कोरोना काल में आपको यदि लग रहा है कि आपका सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, वो ऑक्सीमीटर आपके पास है और आपका ऑक्सीजन लेवल 92 से 94 के बीच आ गया है और आपको सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो आप वैसे घर में जो अजवाइन तो होता है, कपूर भी है ही है, और नीलगिरी का तेल यदि नहीं हो तो बाजार से लेके आके उसका 1-2 बूंद नीलगिरी का तेल ज़्यादा नहीं देना, खाली हल्का उसको तेल में मिक्स करना और आपको पुतली बना के आप उसको कुछ अंतराल में आधा घंटा 1 घंटे के अंतराल में लंबी सांस लेके आप यदि उसका ये करते हैं, यूज करते हैं, तो आपको ऑक्सीजन लेवल धीरे धीरे इंक्रीज होने लगा। 92 से 94, 94 से 96 हो सके आपका 99 तक आ जाएगा। ऐसे बहुत सारे दोस्तों ने इसको फॉरवर्ड किया मैसेज, जिसमें प्रमाण हुआ हाँ, ये बहुत ही फायदेमंद है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ अभी जो कोरोना काल चल रहा, यदि आपको सांस लेने में दिक्कत हो रहा, आपके लंग्स में प्रॉब्लम है, आपको कफ की शिकायत है और आपको यदि शुगर लेवल हाई है, तो शुगर लेवल हाई पेशेंट के लिए भी बहुत क्रिटिकल है। अभी के कोरोना के समय में जिनका शुगर हाई है और शुगर कंट्रोल में नहीं है, तो उनके लिए तो बहुत दिक्कत है, उनको डॉक्टर के पास जाना ही होगा। बट ये साधारण से उपाय, यदि आपको थोड़ी दिक्कत हो रहा है या तो आप इसको उपयोग करके कुछ देर के लिए रिलीफ होगा, बट परमानेंट नहीं है। लेकिन बहुत सारे पेशेंट इसको परमानेंटली यूज करके रिलीफ करके हॉस्पिटल से घर आ गए हैं। तो दोस्तों, मेरा आपसे आग्रह है, और डॉक्टरी सलाह तो लीजिए, बट इसको भी आप यूज करके ट्राई करके देख सकते हैं, इसमें भी बेनिफिट है, ऐसा बात नहीं बेनिफिट है। तो दोस्तों, मेरा आपसे आग्रह है कि आप इसको यूज कीजिए। अभी कोरोना काल में बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जिनको सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, घुटन महसूस हो रहा है, तो आप इसका उपयोग कीजिए। इसमें कुछ नहीं, आपको एक सफेद कॉटन का कपड़ा लेना है, उसमें आपको अजवाइन थोड़ी सी, कपूर, लौंग
और नीलगिरी का तेल, ये तीनों को मिक्स करना है और उसको कूटना है आपको, उसको पाउडर बनाना है। उसको पाउडर, हल्का पाउडर, ज़्यादा बारीक करेंगे तो कपड़ा से निकल जाएगा, तो हल्का बारीक करके उसको बांध के पुतली बना ले और उसको कुछ कुछ अंतराल में उसको नाक से लेते रहे, कभी इस नाक इस तरह लेफ्ट से, कभी राइट से, तो आपको बेनिफिट महसूस होगा। तो दोस्तों आपसे आग्रह है, यह उपाय नुस्खे है जो घर में आप यूज कर सकते हैं, आपको बेनिफिट होगा। और ये जो मैसेज अभी सोशल मीडिया पर पूरी तरह वायरल हुआ है, पूरा आपको हर जगह ये खबर फैल गया है, आप इसको देख सकते हैं, फेसबुक व्हाट्सएप हर जगह ये आपको दिखने को मिलेगा। तो दोस्तों मेरा आपसे आग्रह है, आप ये नुस्खा अपनाइए, आपको बेनिफिट होगा। और आपको कैसा लगा हमारा आयुर्वेदिक मंत्रा चैनल, कमेंट्स में जरूर कहिएगा। धन्यवाद।